चंबल के तट तीर्थ नहीं है, प्राचीन सभ्यताओं का कोई नगर, न मेले पर्व तीज त्योहार, न पूजन हवन, न मंत्रोच्चार भयानक, भाए भाए सन्नाटा, पूरी कटी फटी विकराल कंदराएं चंबल के आर पार क्षत विक्षत कर डाली हो, जैसे खुद अपनी ही देह किसी विक्षिप्त स्त्री ने सहसा धीरज खोकर। चंबल के तट तीर्थ नहीं हैं, उसके बारे में प्रसिद्ध है कि दरस करे तो रागी होए और परस करे तो बागी होए, और करे आचमन मूड सिरा दे चंबल तो बड़भागी होए। यमुना, गंगा, कृष्णा, कावेरी, गोमती, अलकनंदा, ये सब तो लड़कियों के नाम हैं। चंबल नहीं है किसी लड़की का नाम, जबकि चंबल वो अकेली और अभागी नदी है जो पुराणों में वर्णित अपने स्वरूप को आज तक कर रही है सार्थक। चंबल में पानी नहीं, खून बहता है। चंबल में मछलियां नहीं तैरती, लाशें तैरती हैं। चंबल प्रतिशोध की नदी है, और वो कौन सी लड़की है जो खून से भरी नहीं है और जिसमें लाशें नहीं तैरती। फिर भी शारदा, सई, क्षिप्रा, कालिंदी, ये सब तो लड़कियों के नाम हैं। चंबल नहीं है किसी लड़की का नाम। और वे नदियां जिनके नामों पर रखे गए लड़कियों के नाम, और जो स्वर्ग से धरती पर उतरी थी हमें तारने, आज खुद अपने तारे जाने के लिए तरस रहे हैं। भक्तों के मलमूत्र से, वमन, विष्ठा और बलगम से भरकर वे हो गई कुंभीपाक। लेकिन उसी मलमूत्र और वमन और विष्ठा से दिया जा रहा है सूर्य को अर्घ्य। ओम भूर्भुवस्सुः तत्सवितुर्। चंबल पर कब्जे के लिए हुए देवों और दानवों में युद्ध इस कदर कि रक्त और चर्म से भरकर वो कहलाई चर्मण्यवती, चर्मवती, यानी चाम वाली चंबल। आज जबकि बाजार आमादा है हर मादा को चर्मवती बना देने के लिए, और कुछ अभागिनों को तो बना ही दिया जाता है चर्मवती। फिर भी कल्याणी, सिंधु, जाह्नवी, भागीरथी, सोनरेखा, नर्मदा, सरयू, मंदाकिनी तो लड़कियों के नाम हैं। चंबल नहीं है किसी लड़की का नाम। देखो कितनी सारी नदियों के तो नाम ही नहीं आए। उन करोड़ों करोड़ नदियों के नाम जो सुखा दी गई स्रोत पर और रह गई अनाम। याद करो वो नदी जो इतिहास में तो है, भूगोल में नहीं है। वो विद्या और बुद्धि की नदी तो शायद शर्म से ही धरती में समा गई और अब गोया अपनी कब्र में ही बहती होगी। चंबल की बेटियों के नाम हुए फूलन देवी, कुसुमा नायन, गुल्लो बेड़िन। फूल, कुसुम और गुल, लेकिन फूलों के नाम वाली ये बेटियां फूल नहीं थीं। फूलों को जलती हुई बीड़ियों से दागा नहीं जाता, झोंटा पकड़कर घसीटा नहीं जाता, फूलों को नंगा नहीं किया जाता। कोमल अंगों में मिर्चें भरकर उनसे कबुलवाया नहीं जाता कि वे डायन हैं। शिशुओं के नर्म कलेजे चाट चाट कर खाती हैं। वे ही लाती हैं बाढ़, महामारी, अकाल, दुर्भाग्य, मुकदमे तक वे ही हरवाती हैं। हाथ डुबोए गए खौलते हुए तेल में, और फफोले पड़ते ही अपराध सिद्ध हो गए। गिद्ध हो गए पंच परमेश्वर, और सभी जन काकर पाथर, चिड़ई कुकुर भेड़ हो गए, घास हो गए, पेड़ हो गए। फूलों के मुंह से निकली कुछ बुदबुद पर चिल्लाया ओझा, लो इनने स्वयं कबूला अपना डायन होना, अब ये मेरे हाथों मुक्ति चाहती हैं। धूप में पजर कर जब फूलों के तलवों में पड़ गई बिवाइयां, ओंठों पर पपड़ियां, चेहरों पर झाइयां, बाल जटा जूट, सूजी हुई पलकें और नींद से भरी आंखें लाल, झुलसी हुई खाल, इस तरह जब उनकी सारी कोमलता को कर दिया नष्ट
और रूह को कुरूप तब कहा ये है 10 सुंदरियां। कुत्तों और सियारों के रोने की आवाजों में उनके रोने की आवाज, तेज आंधियों में चट्टानों से टकरा बहते पानी में होती है उनके होने की आवाज। पछुआ चले तो पश्चिम से आती है उनके रोने की आवाज, और पूर्वा चले तो पूरब से आती है उनके रोने की आवाज। और जब किसी दिशा से चलती नहीं हवाएं, होता साए साए, तब लोग समझ लेते हैं ये उनके मर जाने की आवाज। गर्दन तक चलती हुई छुरी की खिस खिस शामिल हो जाती कीर्तन के ढोल धमाकों में। कहते हैं एक दिन उन फूलों ने अपनी पनहियों में भरकर पेशाब पिलाई अपने बलात्कारियों को, और पेड़ों से बांधकर उनके प्रजनन अंगों के चिथड़े उड़ा दिए। फूल कैसे हुए पत्थर और पत्थर कैसे हुए रेत, ये फूलों के रेत हो जाने की कथा है। ये फूलों के खेत हो जाने की कथा है। ये फूलों के प्रेत हो जाने की कथा है। बहुत खूब। चंबल का स्रोत खोजने मत जाना। स्रोत खोजते हुए कहीं तुम अपने घर तक ही न पहुंच जाओ और देखो कि चंबल वहीं से निकल रही है, निकल चुकी है, या निकलने के बारे में उसने सोचना शुरू कर दिया है। सूर्य डूबने के साथ ही जैसे लड़कियों का आकाश भी डूब जाता है। जैसे जैसे छायाएं सिमटती हैं, लड़कियों की जगह सिमटना शुरू हो जाती हैं। लेकिन एक शाम जब गायें खूंटों की तरफ, बकरियां बाड़ों की तरफ और मुर्गियां दड़बों की तरफ हाँकी जा रही थीं, 3 बहनें निकली घर से बाहर तालाब में डूबने। तो बड़की बोली पहले मैं डूबूंगी, क्योंकि छुटकी को डूबते हुए देख नहीं पाऊंगी। तो छुटकी बोली कि जिज्जी तुम नहीं रहोगी तो अकेले मुझे डूबते हुए कितना डर लगेगा। सुनकर मछली ने छुटकी को चिपटा दिया और बोली हम तीनों बहनें एक साथ डूबेंगी। छुटकी बोली मछली जब तेरी कमर तक पानी आएगा तो मेरे तो सिर तक आ जाएगा, साथ कैसे डूबेंगे। छुटकी बोली, मछली के आंसू आ गए। उसने छुटकी को गोद में उठा लिया। छुटकी बोली मछली तुझे तो तैरना आता है, तू कैसे डूबेगी। मैं गले में पत्थर बांध लूंगी, लेकिन रस्सी तो अपन लाए नहीं। मैं चुनरी से बांध लूंगी पत्थर, लेकिन चुनरी हट जाएगी तो तुझे शर्म नहीं आएगी। नहीं, मछली बोली लाशों को शर्म नहीं आती।